हेलो दोस्तों, तो स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर हमारे चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक तुरंत पहुँचे। तो दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं, अगर आपके मोबाइल में, अगर आपके MI मोबाइल में अगर प्रॉब्लम आती है साउंड की, स्क्रीन रिकॉर्डिंग साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो इस वीडियो को पूरा देखना, तभी आप लोगों को समझ में आएगी, वरना नहीं आएगी। ज़रा सा भी स्किप कर दोगे तो समझ में नहीं आएगी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ आप वीडियो को पूरा फुल देखिएगा, तभी आप लोगों को समझ में आएगी। तो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में आ रही है आवाज़ कम, या मतलब आवाज़ ही नहीं आ रही है स्क्रीन रिकॉर्डिंग की, तो सबसे पहले आप लोगों को चले जाना है, ऊपर से पहले नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। उसके बाद आप लोगों को चले जाना है इधर आने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन रिकॉर्ड पे आपको 1 मिनट दाब देना है। दाबने के बाद आप सीधे चले आएंगे इस वाले ऑप्शन में आने के बाद दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को चले जाना है ये कोने पे जो सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस सेटिंग के ऑप्शन पे, इस पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है साउंड सोर्स, जो कि मैंने माइक पे क्लिक किया हुआ है। तो इस पे आप लोगों को, मैं माइक्रोफोन पे क्लिक किया हूँ, तो इसी पे आप लोगों को क्लिक करके, और यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है माइक, तो आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे 3 ऑप्शन देखा, माइक, साउंड और मतलब सिस्टम साउंड का। तो आपको माइक पे क्लिक कर देना है। जब आप माइक पे क्लिक कर देंगे तो आपका माइक पे जब हो जाएगा तो मोबाइल में आप जो भी रिकॉर्ड करोगे स्क्रीन रिकॉर्ड, वो सब आपके मोबाइल में रिकॉर्ड होगा, और आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी वीडियो आप बनाएंगे वो माइक में पूरा आवाज़ आपका कैच करेगा उस वीडियो में। तो आप ऐसे वीडियो बना सकते हो। तो वीडियो में अगर अच्छी जानकारी मिली हुई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं आप तक तुरंत पहुंचे। बाय बाय, लव यू ऑल फ्रेंड। सब्सक्राइब करना मत भूलना।